वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ANS बाइकर्स में आप लोगों का स्वागत है। वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 एंड होंडा हाइनेस CB 350 का एग्जॉस्ट साउंड के बारे में। दोनों ही बाइक एक रेट्रो स्टाइल लुक में आपको मिलता है। होंडा हाइनेस रॉयल एनफील्ड का राइवल बाइक है। पहले मैं बात करने वाला हूँ रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 BS6 मॉडल का एग्जॉस्ट के साउंड के बारे में। चलिए देखते हैं। इसके बाद होंडा हाइनेस CB 350 का एग्जॉस्ट के साउंड की बात करें तो इसमें आप देख लो। अभी मेरे हिसाब से दोनों ही बाइक अपने अपने पोजीशन पे एक से बढ़कर एक है, बट मुझे होंडा हाइनेस का एग्जॉस्ट का साउंड रॉयल एनफील्ड से बेहतर लगा। बिकॉज होंडा हाइनेस CB 350 का इंजन रॉयल एनफील्ड से ज़्यादा रिफाइन है, इसलिए हाइनेस CB 350 का एग्जॉस्ट नोट का साउंड रॉयल एनफील्ड से अच्छा है। इससे आपको आफ्टर मार्केट साइलेंसर इंस्टॉल करने का तो दिक्कत ही नहीं मिलेगा, बट इट इज़ इलीगल। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट एंड शेयर करना, एंड चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अभी तक के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। स्टे सेफ एंड स्टे एट होम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।